5 ही दे दो, हम आपकी गाड़ी सुधार देते हैं। 2 5 ऐसे देना। 5 दोगे? अरे 10 दे दो, हमारी दुकान बंद हो जाएगी। हाँ चलो ठीक है, मान जाते हैं। कितना दे रहे हो? कितना दे रहे हो? 2? नहीं नहीं 5 ही दे दो प्लीज़। 5? हाँ हाँ ठीक है, हम आपकी गाड़ी ठीक कर दें। लाओ आपकी गाड़ी हमें दे दो, लाओ ठीक कर दो। हाँ लाओ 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 लाओ, हाँ पूरे ठीक कर देंगे, है ना? हाँ ठीक कर दे। कहाँ ठीक होनी है आप बताइए। आप कहाँ होना है? कहाँ? ये ठीक हो गए? और क्या ठीक होना है? और क्या ठीक होना है इसका? ये डंडा ठीक होना है। कौन सा? ये डंडन।